नमस्ते। आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल सूर्य नारायण योगा एंड फिटनेस में। आज थोड़ा हटके आपको लगेगा ये सब्जेक्ट, क्योंकि मैं हिचकी पे बताने जा रहा हूँ। वो लगता है इस तरीके का हिचकी। तो ये हिचकी आता क्यों है? कोई बोलते हैं गैस के कारण आ जाता है, कोई कहते हैं डायाफ्राम करके जो हैं, जो छाती के फेफड़े और पेट को जो अलग करते हैं और उसके पसलियों का जो है मांसपेशियां वो संकुचित होता है, जिसके कारण ये हिचकी आता है। अब गैस के कारण ज़्यादातर लोग समझते हैं कि ये गैस हो गया है, पेट भर गया है गैस से, तो ये हिचकी आता है। और एक झटके से श्वास जो होता है फेफड़ा लेना चालू कर देता है, जिसके कारण वो झटके से श्वास लेता है। उसी के कारण जो है हिचकी आता है। अब कहते हैं श्वसन तंत्र, जो हमारा श्वसन प्रणाली है, बोलते हैं उसमें भी विकार आ गया है, कुछ ना कुछ गड़बड़ी आ गया है। अब इसमें जो होते हैं कुछ छोटे छोटे, बहुत ही छोटे बारीक, ये ऐसा बोल सकते हैं कि नुस्खे होते हैं, और उन नुस्खों के ऊपर चलना होता है, कुछ कुछ करने होते हैं, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अब इसमें करना क्या है, जैसे एक गिलास ठंडा पानी लिया, और बहुत ठंडा भी नहीं, बस ठंडा पानी लिया और एक गिलास पी गया। अब उस ठंडे पानी से भी हमारा श्वसन प्रक्रिया कुछ देर रुकता है, तो उसके कारण हिचकी रुकता है। अब इसमें है दूसरा नुस्खा है, दूसरा तीसरा हम बताते जाएंगे, इसमें गिनती नहीं कर रहा हूँ। श्वास को कुछ देर जो है रोकने होते हैं, जैसे श्वास लिया, रोक दिया, फिर श्वास को छोड़ा, फिर श्वास को लिया, छोड़ दिया, फिर रोका। तो दोनों में, लेने में भी रोकना और छोड़ने में भी रोकना, इस प्रकार से कुछ करना है। 6-7 बार या 10 बार करके देख लेना है ठीक होता है। अब 1 चम्मच शहद लेते हैं और पूरा का पूरा मुंह में डालते हैं और उसको निगलते हैं। अब हम अपने दोनों घुटनों को इस प्रकार पकड़ते हैं और छाती से लगाने की कोशिश करते हैं। तो हम इस तरीके से जब हम खींचते हैं, तो उसमें भी हमारा एक पेट दबता है, छाती दबता है, तो उस दबाव से भी हिचकी बंद होना शुरू होता है। कभी कभी क्या होता है कि अपने हाथ की उंगलियों को 2 उंगली या 3 उंगली इस प्रकार से, या 1 उंगली जो होता है, अपने मुंह में डालते हैं, और वो डालने से एक उल्टी जैसा जो आता है, उससे भी ठीक होता है। तो वो भी करने होते हैं। उंगली डाला, कुछ देर रोका, उल्टी जैसा आया तो उंगली हटा लिया। इसमें भी चांस होते हैं कि हिचकी रुक जाए। अब पीनट बटर होता है, या पीनट बटर ना मिले तो कोई भी, गाय का भी बटर चलेगा या भैंस का भी। तो वो बटर 1 चम्मच लेते हैं और मुंह में डाला और उसे निगलते हैं। तो ये पीनट बटर 1 चम्मच।
अब गर्दन पे जो है हम आइस पैक होता है, वो गर्दन पे इस प्रकार से हम लगाते हैं। तो कुछ देर जो होता है आइस पैक लगा के रखना होता है। तो वो आइस पैक से भी राहत मिलने की उम्मीद रहता है। अब हम आगे बताते हैं। ये बड़ा अजीब होता है। हमारे दादी या दादा वगैरह जो पुराने बुजुर्ग लोग होते हैं वो लोग करते थे। वो अचानक से कुछ ध्यान भटका देते थे। जैसे बोला किसी बच्चे को, जैसे हिचकी आया तो उसको बोलते, अरे तूने आज चोरी किया है। तो बच्चा अकचका जाता है, चोरी मैंने तो कुछ किया ही नहीं। या फिर कुछ ऐसे चीज को बोल देना कि तुमने ये किया है कि वो बंदा विचार भी नहीं कर सकता और वो चीज वो बोल देते हैं कि ऐसा कर दिया। तो उससे उसका ध्यान भटकता है। तो इसको बोलते हैं ध्यान भटकाना। तो जैसे ही ध्यान भटकाने का जो प्रक्रिया शुरू होता है तो पूरा सिस्टम जो होता है एक बचने की प्रक्रिया में आ जाता है। तो उससे भी हिचकी बंद होते हैं। अब नींबू, एक नींबू लेते हैं, उसे आधा काट दिया या उसके कई टुकड़े या ऐसे ही लेके हम चबाते हैं। उसका छिलका जो होता है ऊपर का निकालना नहीं, वो जो नींबू रस निचोड़ते हैं उसका। तो उसको दो भाग में काट दिया, उसको भी एक भाग कर दिया। उसके बाद जो होता है नींबू लेके हम उसको चबाते हैं च्युइंगम की तरह, या फिर ऐसे ही चबा के खा भी गया तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब उसी तरह का अदरक, अदरक के कुछ छोटे छोटे टुकड़े हो, वो टुकड़े लेके हम मुंह में रखते हैं। बहुत छोटा नहीं, फिर भी इतना बड़ा तो होना चाहिए, इतना बड़ा टुकड़ा मुंह में लेके और उसको धीरे धीरे हम चबाते हैं। तो उससे भी राहत मिलता है। अब अगला है, एक गिलास पानी लेना है और 2 या 3 इलायची उसमें उबाल देना है। उसको अच्छे से खौलाना है। उसके बाद उस पानी को हल्का, मतलब वो नॉर्मल हो जाने के बाद, ऐसा नहीं कि गर्म पी लिया, नॉर्मल हो जाने के बाद उसको पी लेना है। उससे भी अच्छा राहत मिलता है। अब एक चम्मच चीनी ले लेना है और बच्चों की तरह थोड़ा व्यवहार करेंगे तो अच्छा रहेगा। 1 चम्मच चीनी लिया और मुंह में डाला और उसको चूसते रहिए। तो ये छोटे छोटे नुस्खे हैं हमने यहाँ पे बताए हैं। ये छोटे छोटे नुस्खे यदि किन्हीं को काम कर जाता है तो बहुत अच्छी बात है। आप लोगों को कभी भी ऐसा हो तो इस जो भी मैंने अभी बताए हैं इन सब का उपयोग करके लाभ उठाएं। धन्यवाद।